दोस्तों नमस्कार। एसके टेक्नोलॉजी मुंबई में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों ये जो टीवी है एलजी टीवी देख सकते हैं, ये वाला मॉडल है और इसमें प्रॉब्लम है साउंड का। दोस्तों अगर ऐसे टीवी में प्रॉब्लम आता है साउंड का, आपको क्या करना चाहिए मैं आप सभी को वीडियो में बताऊंगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए ये टीवी चालू तो है बट इसमें साउंड नहीं आ रहा दोस्तों। तो ऐसे में क्या प्रॉब्लम होता है और एक ख़ासकर बारिश के टाइम में और भी चीज़ें इसको आपको मैं बता दूँ ताकि वो आप ठीक कर सको। देखिए सबसे पहले तो आपको मैं एक दिखा दूँ मॉइस्चर। देखिए यहाँ पे मॉइस्चर पकड़ा है। अभी मॉइस्चर धीरे धीरे प्रॉब्लम खड़ा कर देता है, दूसरा प्रॉब्लम आ जाता है इसकी वजह से। देखिए दिख रहा होगा आपको, ये भी मैं बता दूँ, ये चीज़ का ध्यान रखें। देखिए यहाँ पे मॉइस्चर पकड़ा हुआ है। ये जो मॉइस्चर होता है ना, इसकी वजह से प्रॉब्लम होता है। तो मैंने इसका फ़ॉल्ट निकाला है, मैं आप सभी को बता दूँ इसका फ़ॉल्ट क्या होता है। उसके पहले ये सब चीज़ें मैं बता दूँ ताकि आप खोलते ही टीवी को ये ज़रूर ठीक कर लें, नहीं तो आगे जाके दूसरा प्रॉब्लम आ जाता है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, देखिए यहाँ पे जो सप्लाई होती है, देखिए यहाँ पे एक जंपर होता है। देखिए ये जंपर कैसा सड़ गया है दोस्तों। देखिए ये जंपर सड़ गया है। तो क्या करना है, सबसे पहले तो आते आते हमें क्या करना है, इस तरह का जंपर होगा। देखिए दोस्तों, आप कहाँ से वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, आपसे बहुत रिक्वेस्ट है दोस्तों। आइए शुरू करते हैं। और आप कहाँ से वीडियो देख रहे हैं ज़रूर कमेंट करना। देखिए ऐसा, देखो ऐसा रहता है ना इसका जंपर, ऐसा यहाँ पर जंपर आता है, ये सड़ जाता है। तो क्या होता है ना, हम पलटी मार के सर्किट तुरंत देखते हैं, साउंड आईसी को देखते हैं और पलटी मार के फॉल्ट निकालना चालू कर देते हैं। कभी कभी तो आईसी बदल देता है कोई कोई, जिसको नहीं पता है। अब दोस्तों देखो, जैसे यहाँ एक है वैसे देखो ये कि यहाँ भी था। तो मैंने क्या किया है, इसको जंपर को देखिए यहाँ पे सड़ गया, जंपर को तोड़ के फेंक दिया मैंने। देखिए आपको दिख रहा होगा, इस जंपर को मैंने तोड़ के फेंक दिया है और इसको भी। इसके बाद क्या किया देखिए, आपको दिखाता हूँ। जो मैंने बताया उसका याद रखना, उसका ख्याल रखना, क्योंकि दोबारा प्रॉब्लम होगा अगर आप उसको गर्म हवा नहीं मारेंगे, या तो फिर उसको साफ़ करके बढ़िया से ब्रश से साफ़ करके आपको ब्रश लेना है। आपके पास एक कोकोनट ऑयल जो होता है वो ज़रूर रखें। बारिश के टाइम में उसको ऐसे लगाना, अभी मैं लगाऊंगा, लगा के इसको साफ़ करके हल्का सा, अगर ऐसा लगा हो तो उसको ज़रूर साफ़ कर दें। उसके बाद बढ़िया साफ़ करके उसको गर्म हवा मार दें, या फिर देखिए ये दिखा देता हूँ, या फिर आप उसको बल्ब से गर्म कर दें। देखिए मैंने यहाँ पे जंपर मार दिया एक दोस्तों। देखिए ये देखिए यहाँ पे जंपर मार दिया, आपको दिखाया था ना इस साइड में जो सड़ा हुआ था यहाँ पे। अब देखिए मॉइस्चर यहाँ भी है। अब इसको हमें क्या करना पड़ेगा, अब जैसा मैंने बताया कोकोनट ऑयल, जैसा मैंने बताया। देखिए अब हमें क्या करना है, ऑयल ले लेना है थोड़ा सा। ये जो जंपर जहाँ पे है ना, देखिए यहाँ पे मैंने ये कर दिया है। देखिए इसको करने के बाद हमें क्या करना है, इसको साफ़ कर देना दोस्तों। कपड़े से भी साफ़ कर देंगे तो भी चल जाएगा, और हवा मार देंगे तो भी चल जाएगा। देखिए पावर सप्लाई पे भी मॉइस्चर पकड़ा हुआ है, यही बाद में प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो आपको इसको हीट मार देना है। अगर आपके पास ड्रायर है तो उससे हीट मार लीजिए, या तो बल्ब से हीट मार ज़रूर देना, नहीं तो प्रॉब्लम फिर से दूसरा कुछ हो जाएगा। और क्या होता है कि अगर आप फोल्ड करके दे दिए हैं, थोड़ा टाइम में प्रॉब्लम आएगा तो फिर से कस्टमर को बोलेगा कि अरे ऐसा फिर से प्रॉब्लम आ गया, थोड़ा सा कर देना चाहिए। तो दोस्तों बस इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट है, जाते जाते एक चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। चलिए आप अपना ख्याल रखिए।